गाइस ये हम लोग भी ये वाला कोना भी काट चुका हूँ, दूसरा वाला भी। इसको हम लोग गोल करेंगे कल नहीं परसों, 2 दिन बाद। फेविकोल सूख जाएगा तब गोल करेंगे, आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में दिखाता हूँ। गाइस हम लोग इस पे फेविकोल लगा रहे हैं, तो फेविकोल लग जाएगा। हम लोग कीला लकड़ी पे नहीं मारते हैं, मारते हैं पर इस पे नहीं मारेंगे, नहीं लकड़ा फट जाएगा। 1.25 इंची है पलाई। ये अपना लकड़ा है, अभी हम लोग देखिए इसको चिपका देंगे, 2 दिन बाद इसको गोल करेंगे, फेविकोल सूख जाएगा बढ़िया से। गाइस हम लोग टेप मारने जा रहे हैं, इस पे टेप मार के छोड़ देंगे, ये अपना सूख जाएगा, कहीं हिलेगा नहीं अपना जब सूख जाएगा फेविकोल। इसको गोल करना बाकी है, अभी इसको गोल करना बाकी है।